Hi, good morning, my dear student. Today we are going to read your chapter 4. In this chapter, we have discussed the various important topics. We have focused Buddhism, Jainism, and the stupa architecture. Today, we will focus on the growth of Puranic Hinduism. During that time, it is very strange matter that after 6th century BC, when the Buddhism and Jainism flourished in the very vast level, the Brahmanical methods and beliefs also practices, but the ratio is very low. The followers of the Brahmanical religions, their number was decreasing during that time because of Buddhism and Jainism and other religious sects, which I informed you. But it does never mean that the Brahmanical religion not was in existence. It was also practices by the common people, but laterly we have seen in the Shunga period it was just like a boom. I mean to say that ki badi sankhya mein logon ne fir ek baar Brahmanical dharm ke prati apni nishtha jagrit ki, vikas ka naya chal shuru. और यहीं से हम इस चैप्टर को आपके इस पार्ट में द ग्रोथ ऑफ पुरानिक हिंदुइज्म 10.2 में डिस्कस करेंगे. वी विल डिस्कस अबाउट योर 10.2 वेयर वी हैव सीन दैट वैष्णविज्म एंड जैनिज्म. डियर स्टूडेंट, इफ यू रिमेंबर अबाउट माय प्रीवियस वीडियो एंड इफ यू वॉच इट, देन यू आर ऑल अवेयर ऑफ दैट आई एम that I was there discussing about that Jainism and Buddhism and accepted the little bit information about Saivism and Vaishnavism. Today we are going to start your topic, and this is the important topic. Why? Because we are going to discuss on the temple architecture also, the Buddhism and Jainism also, and the different type of changes during the various era in ancient India. Architectural development, cultural development, language and religion also. Dear student, the growth of Puranic Hinduism, the notion of survivor, savior was not unique of Buddhism. We find the similar ideas being developed in the different ways within the traditions that we now consider part of the Hinduism. This included Vaishnavism, a form of Hinduism with which Vishnu was worshipped as the principal deity, and Saivism, a tradition within which Shiva was regarded as the chief god, in which there was growing emphasis on the worship of the chosen deity. In such worship, the bond between the devotee and the god was the visualized as one of love and devotion or bhakti. In the case of Vaishnavism, the cult developed around the various avatars or incarnation of the deity. 10 avatars were recognized within the tradition. These were forms that the deity was believed to have the assumed in order to save the world whenever it was threatened by disorder and destructions because of the dominance of evil forces. It is likely that different avatars were popular in different parts of the country. Recognizing each of these local deities as a form of Vishnu was one of creating a more unified religious tradition. This is topic, this is paragraph which is given in your book. I have discussed all things in your previous class. In my previous video, you have
find out all things, what I am saying here. My dear student, I also mentioned there the some religious auspicious symbol which was mentioned on the temple architecture. Some of these forms were the represented in sculptures, as we are the deities Shiva or the instance was the symbolized by the linga, although he was occasionally represented in human form too. All such representation depicted to complex set up the idea about the deities and their attributes through symbols such as head, dresses, ornaments, and ayudh. Ayudh means weapons. Auspicious object or deities hold in their hands, how they are sected, it is very important things that in temple architecture their ayudh, their weapons was indicated particular god, particular deities. It show that particular area, the which type of followers, which type of worshipper lived, and it also explain about that the story, the history of their faith and beliefs. As we see on the Chaitya Apistupa, we have seen that the Grand Gateway, the various pictures, Salbhanjika, it was also the Brahminical methods and beliefs which was entered in the Buddhism. Bodh Dharma entered kiya, wahan ke logon ne usko, Bodh Dharma ne Brahminical vicharon se, धार्मिक विचारों से अपने को इनरीच किया, और जिसका प्रदर्शन तोरण द्वारों पे, ग्रैंड गेटवे पे स्पष्ट रूप से दिखाया गया है। आज हम इन्हीं चीजों पे बात करते हुए मंदिर स्थापत्य पे बात करेंगे, टेंपल आर्किटेक्चर पे बात करेंगे। टेंपल आर्किटेक्चर क्या थे, इंडिया में टेंपल आर्किटेक्चर कितने टाइप्स के थे, और टेंपल आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट कब से हुआ। हमने स्तूपों के आर्किटेक्चर पर बात की इस चैप्टर में, टेंपल आर्किटेक्चर पे भी आपको फेमिलियर होना जरूरी है, जानना जरूरी है। आई मीन टू से दैट आई हैव डिस्कस इन दिस चैप्टर द स्तूप आर्किटेक्चर एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टेंपल आर्किटेक्चर। यू हैव टू क्लेरिफाई एंड डिफरेंसेस, यू हैव टू माइनूटली ऑब्जर्व अबाउट दैट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ टेंपल एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ stupa. So let us start our topic, the building temples. This is the topic which we are going to read. We will discuss today the building temples. The building temples around the temple, there are so many development which we have seen in ancient times. Region, as you know, region, because of that is an important place, that is religious place. It attracted the various people to come and worship the god. It is the place where they devote their wealth, their faith and beliefs, and such type of other things, what they want. It is cultural place also, it is religious place also. The various type of art developed इन द एरिया ऑफ द टेम्पल, आप सीनियर क्लासों में इस चीज़ों को देखेंगे, मंदिर के विकास की बात देखेंगे। तो डियर स्टूडेंट, अगर मंदिरों की बात करें, मंदिर के विकास की बात करें, तो मंदिरों का विकास कब हुआ है, इस में काफ़ी इतिहासकारों में डिस्प्यूट्स हैं, कन्फ्लिक्ट्स हैं। हिस्टोरियन ऐसा मानते हैं कि मंदिरों का विकास पूर्ण रूप से हमें जो दिखाई देता है, उसका विकास हमें गुप्त काल में अर्ली टेम्पल हमें प्रॉपर डेवलप फॉर्म में दिखाई देते हैं। अर्ली टेम्पल से डेवलपमेंट मंदिर का दिखता है। आई मीन टू से दैट गुप्ता पीरियड वॉज द अर्ली फेज ऑफ द टेम्पल आर्किटेक्चर ऑन द इंडियन कॉन्टिनेंट्स। अकॉर्डिंग टू वेरियस हिस्टोरियंस, दे बिलीव दैट a temple architecture first time emerged on Indian continent, that is the Gupta periods, or we can take the later Gupta, sorry early Gupta period, हम उसको अर्ली गुप्ता पीरियड तक ले जा सकते हैं, इतिहासकार ऐसा मानते हैं। लेकिन कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, कुछ पुरातात्विक साक्ष्यों से
ऐसा पता चला कि मंदिर का विकास भारतीय उपमहाद्वीप में उसके पूर्व भी है, इट मीन्स अर्ली गुप्ता पीरियड, इट मीन्स गुप्ता पीरियड के अर्ली गुप्ता पीरियड के पहले, थर्ड सेंचुरी एडी, फोर्थ सेंचुरी एडी के पहले बीसी में, सेकेंड सेंचुरी बीसी में हमें इन तरह के मंदिरों का विकास दिखाई देता है जिसके आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हमारे पास है। सबसे अच्छा उदाहरण, सबसे फाइनेस्ट एग्जांपल में मंदिर का दिखता है जयपुर का वैराट मंदिर, सेकेंड सेंचुरी बीसी का, जो एक सर्किल आकार है, सर्किल के आकार का। आई मीन टू से दैट देयर द टेम्पल विच फाउंड इन जयपुर वैराट टेम्पल, देयर शेप वॉज सर्किल, सर्किल शेप का है वो मंदिर। फिर बाद में डॉक्टर जी एन पांडे, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर, उन्होंने कहा कि प्राचीनतम मंदिर के अवशेष अगर हमें ढूंढना है तो हमें साउथ इंडिया के नागार्जुन कोंडा में ढूंढना पड़ेगा, जो बहुकोणी है। इट मीन्स इसके कई सारे कोण हैं, कई सारी दीवारों से बन के बना हुआ है ये मंदिर। फिर मंदिरों के विकास में बैग्राम मंदिर दिनाजपुर का, वर्धमान का सत्येउलिया मंदिर, सिद्धेश्वर मंदिर जो बांकुरा में था, ईंट से बना हुआ था, इन मंदिरों के भी हम एविडेंस के रूप में काउंट कर सकते हैं। कुछ इतिहासकारों का मान विचार है कि फिर फर्स्ट सेंचुरी एडी में, फर्स्ट सेंचुरी बीसी टू फर्स्ट सेंचुरी एडी में पहले मंदिर आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट हमें दिखाई देता है। मंदिर भारत में सबसे पहले फर्स्ट सेंचुरी एडी में दिखाई दिए। अभी हमने बात किया सेकेंड सेंचुरी बीसी में, हमने आपको कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस दिए जिसके आधार पर हमने अपनी बात को कहा कि मंदिरों का प्राचीनतम अवशेष भारत में द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में दिखाई देता है, सेकेंड सेंचुरी बीसी में दिखाई देता है। उदाहरण के रूप में मैंने जयपुर का बैराट मंदिर आपको दिखा। अब हम बात करेंगे दूसरे प्रकार के इतिहासकारों की, जो ये मानते हैं कि भारत में मंदिरों का विकास कुषाण काल में हुआ, फर्स्ट सेंचुरी एडी टू फर्स्ट सेंचुरी बीसी टू फर्स्ट सेंचुरी एडी। कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उन्होंने भी अपनी इस बात को कहने के लिए एक कुछ उदाहरण लिए। उन्होंने बेसनगर का भगवती मंदिर, उदयपुर का शंकरसान मंदिर, उन्नाव का शिव मंदिर, आई मीन टू से दैट दे गिवन द वेरियस एग्जाम्पल टू प्रूव देयर व्यू, द भगवती टेम्पल ऑफ बेसनगर, शंकरसान टेम्पल ऑफ उदयपुर, उन्नाव वेयर द शिव टेम्पल, दैट इज द फाइनेस्ट एग्जाम्पल who proved that the temple architecture started in India during 1st century BC to 1st century AD in the Kusana period. But as far as the matter of dispute, as far as the matter of conflicts, the various historians, a number of historians believe that the temple architecture started in Indian continent. That time was the early Gupta period. Before early Gupta period, it became conflicted. So that's why we will start the Gupta period, early Gupta period. Your book also given the temple architecture, the building temples from the early Gupta period. So, in the early Gupta period, the various temples, I will count you here some temples. First, that is the temple which found situated near Sanchi Mahastup. The temple is called Sanchi Temple, temple number 17. That is the early form of the temple. That is belongs to Gupta period. This temple was not proper developed, but this is example. डेवलपमेंट के बाद में हम बात करेंगे, उसके विकास के बाद में मंदिर में क्या क्या है। सांची के मंदिर में महास्तूप के दक्षिण दिशा में, दक्षिण पूर्व दिशा में, साउथ ईस्ट साइड में ये मंदिर स्थित है। ये गुप्त काल का प्रारंभिक मंदिर माना जाता है। मंदिर वास्तु के विकास में पर्याप्त जो हमें दिखाई देता है सांची स्तूप के मंदिरों में, आकार छोटा है, छत सपाट है और गर्भगृह चौकोर है, सामने
छोटा स्तंभ युक्त मंडप भी है और स्तंभों पे घंटाकृति बनी हुई है। अलग जो स्तंभ हैं, जो मंडपों के स्तंभ हैं, पिलर्स हैं, उनको डेकोरेट किया गया है। फिर तिगुआ का विष्णु मंदिर, तिगुआ मध्य प्रदेश के जबलपुर में है। यहाँ भी गर्भगृह पहली बार विकसित रूप में दिखता है। 8 फीट के आकार का, रेक्टेंगल आकार में 8 फीट का वर्गाकार है गर्भगृह। और इस गर्भगृह के आगे 7 फीट लंबा एक मंडप है जो स्तंभों से खड़ा है। स्तंभों के पूरी तरीके से अलंकृत हैं। स्तंभ शीर्ष पे घंटाकृति बनी हुई है, बेल की आकृति, कलश है, कलश के ऊपर सिंह है, इस तरह की आकृति है। और प्रवेश द्वार मंदिर के गेट पे गंगा और यमुना की आकृतियां खुदी हुई हैं जो अपने वाहन के रूप में है। कच्छप वाहिनी गंगा और मकर वाहिनी यमुना दोनों साइड में अंकित हैं, अलंकृत हैं। इसके बाद अरली गुप्तापेट के अगले मंदिर इरण का विष्णु मंदिर। इरण के विष्णु मंदिर की बात करें तो सागर में है, ये ध्वस्त हो चुका है, सिर्फ कुछ अवशेष बचे हुए हैं। नचना कुठार का पार्वती मंदिर मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में है। 8.5 फुट लंबा इसका जो गर्भगृह है, 35 फुट वर्गाकार रेक्टेंगल आकार के चबूतरे पे बना हुआ यह मंदिर प्रदक्षिणा पथ के साथ बना हुआ है। दीवालों को अलंकृत किया गया है, चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, इसका भी छत सपाट है, लेकिन गर्भगृह की दीवार अलंकृत है। भूमरा का शिव मंदिर मध्य प्रदेश के सतना जिले में। भूमरा ये पाषाण निर्मित मंदिर है, इट मीन्स स्टोन मेड टेम्पल है। यहाँ भी प्रवेश द्वार के दोनों तरफ गंगा और यमुना बनी हुई है, छत इसका भी सपाट है, चौखट इसकी अलंकृत है। और इसके अंदर गर्भगृह में शिव की आकृति, शिव का शिवलिंग स्थापित है, चारों तरफ प्रदक्षिणा पथ बना हुआ है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपके बुक में है वो देवगढ़ का दशावतार मंदिर। आप इस पिक को देख सकते हैं, द टेम्पल ऑफ देवगढ़। देवगढ़ के दशावतार मंदिर का ये जो पिक आपके बुक में दिखाई दे रहा है, इसमें देवगढ़ के दशावतार मंदिर के बारे में प्रॉपरली एक्सप्लेन किया गया। वर्तमान समय मंदिर का अवशेष आपको दिखाई दे रहा है, टूट गया है, ध्वस्त हो चुके हैं, लेकिन अर्ली गुप्ता पीरियड के डेवलप्ड टेम्पल में इसका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है। अर्ली गुप्तापेट में एक पूर्णतः विकसित मंदिर या गुप्तापेट का पूर्णतः विकसित मंदिर देवगढ़ का दशावतार मंदिर यहाँ पे आपके सामने स्पष्ट रूप से दिखाया गया है। देवगढ़ के दशावतार मंदिर पे बात करते हैं, लेकिन इसके पहले आपको ये पैराग्राफ देखते हैं, क्या कहता है पैराग्राफ। द बिल्डिंग टेम्पल अराउंड द टाइम दैट द स्तूपा एट द साइट सच एज ए सांची वर एक्वायरिंग देयर प्रेजेंट फॉर्म द फर्स्ट टेम्पल टू हाउस इमेज ऑफ गॉड एंड गॉडेस वर ऑल्सो बींग बिल्ट द अर्ली टेम्पल वॉज ए स्मॉल स्क्वायर रूम कॉल्ड द गर्भगृह विद ए सिंगल डोरवे फॉर द वर्शिपर टू इंटर एंड ऑफर वर्शिप टू इमेज ग्रेजुअली ए टॉल स्ट्रक्चर नोन एज द शिखर वॉज बिल्ट ओवर द सेंट्रल श्राइन टेम्पल वॉल वर ऑफन डेकोरेटेड विद स्कल्पचर लेटर टेम्पल बिकम फॉर मोर एलोबोरेटेड विथ असेंबली हॉल यूज वॉल्स एंड गेटवे एंड द अरेंजमेंट फॉर सप्लाइंग वाटर वी विल डिस्कस अबाउट द वाटर फैसिलिटी इन टेम्पल योर चैप्टर 7 वन ऑफ द यूनिक फीचर ऑफ अर्ली टेम्पल वॉज दैट सम ऑफ दीज वर हॉलोड आउट ऑफ ह्यूज रॉक्स एज ए आर्टिफिशियल केव्स द ट्रेडिशन ऑफ बिल्डिंग आर्टिफिशियल केव्स वॉज एन ओल्ड वन सम ऑफ द अर्लीस्ट ऑफ दीज वर द कंस्ट्रक्ट इन द 3rd century BC ऑन द ऑर्डर ऑफ अशोका आर रिनाउंसर्स हु बिलोंग टू द आजीवक सेक्ट। टेम्पल्स के कई स्वरूप यहाँ दिखाई दिए। कह रहा है मंदिर को बनाने के लिए कई तरीके का यूज किया गया, पत्थरों को काट के गुफाएं बनाई गई, आजीवकों के लिए मंदिर दान किया गया अशोक के द्वारा 3rd century BC में, लेकिन वो
गुफा थी बराबर और नागार्जुन की पहाड़ियों में, कर्ण चौपड़, सुदामा की गुफा, ये गुफाएं आजीवकों को दान दी गई। बाद में अशोक के पौत्र दशरथ ने लोमसवसी की गुफा दान दी। ये अपने में यूनिक बात थी, लेकिन मंदिर के स्थापत्य में प्रॉपरली डेवलप फॉर्म में जो मंदिर दिख रहा है वो हमें गुप्तापेड़ में देवगढ़ के दशावतार मंदिर में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। मंदिर के सारे अंग उसमें दिखाई दे रहे हैं। देवगढ़ का दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में देवगढ़ नामक स्थान पे है। ये सबसे सुंदर है, ये नागर शैली में बना मंदिर। इसके ऊपरी भाग नष्ट हो गया है, आप पिक में देख सकते हैं कि ऊपरी भाग इसका जो श्राइन है उसकी टूट गई है। मंदिर की दीवारों पर से सैया पे विराजमान विष्णु का अंकन है। आपके बुक में पिक ऑलरेडी दी हुई है, मैं आपको शो करता हूं, आप देखिए मंदिरों की दीवार पे अंकित है। प्रवेश द्वार आकर्षक है, गेटवे जो मंदिर में एंटर करने के लिए जो गेट है वो दोनों अलंकृत है, डेकोरेट है गंगा और यमुना अपने वाहनों के साथ। कच्छप वाहिनी गंगा कछुआ एंड मकर वाहिनी यमुना मगरमच्छ क्रोकोडाइल के साथ मंदिरों के दरवाजे के दोनों तरफ डेकोरेट किए गए। इसके अलावा विष्णु के विभिन्न स्वरूप, भगवान विष्णु, नर नारायण, गजेंद्र, मोक्ष की आकृतियां उत्कीर्ण हैं। रामायण महाभारत की बहुत सारी कहानियां दीवारों पर अलंकृत किया गया है। मंदिर का शिखर जो यहां पे आपको खंडित दिखाई दे रहा है, टूटा दिखाई दे रहा है, ये पिरामिडाकार था। तीन तरफ की दीवारें हैं, शिखर का निर्माण करती थी। चारों दिशाओं में चैत्याकार गवाक्ष कीर्तिमुख और उसके बीच में खरबूजी आकार का आमलक विराजमान था। भारत में शिखर युक्त मंदिर श्राइन विथ श्राइन दैट इज द ओनली वन टेम्पल आर्किटेक्चर ड्यूरिंग गुप्तापेड़ में पहली शिखर युक्त मंदिर देवगढ़ का अवतार मंदिर है। पर्वती मंदिर वास्तु में ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर इनका अग्रदूत बना। फिर बाद में मंदिर आर्किटेक्चर में भीतरी गांव का इष्टिका निर्मित मंदिर, उत्तर प्रदेश कानपुर में निर्मित है भीतरी गांव का इष्टिका निर्मित मंदिर, ये भी कमोबेश देवगढ़ के दशावतार मंदिर की तरह है, लेकिन ये ईंटों से बना हुआ है। लक्ष्मण का सिरपुर मंदिर ये भी ईंटों निर्मित बना हुआ है, ईंट से बना हुआ है। मध्य प्रदेश के अभी वर्तमान में छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में स्थित है ये सिरपुर का मंदिर। मध्य प्रदेश के सतना जिले में पिपरिया नामक स्थान पर एक विष्णु मंदिर प्राप्त हुआ, वो भी अर्लीगुप्ता गुप्तपीठ पे का मंदिर है जिसकी वास्तु दिखाई दे रही है। राजस्थान के कोटा के मुकुंदर्रा नामक स्थान पर भी गुप्त मंदिर के प्राचीनतम अवशेष प्रारंभिक गुप्तपीठ के मंदिर के अवशेष में मिलते हैं। फिर मंदिरों के विकास का एक क्रम भारत में दिखाई देने लगता है। मंदिरों के स्थापत्य के आधार पर, मंदिरों के निर्माण पद्धति के आधार पर हम मंदिरों के स्थापत्य को तीन भागों में बांट के अध्ययन कर सकते हैं। आई मीन टू से दैट बिहाफ ऑफ द टेम्पल आर्किटेक्चर वी कैन डिवाइड इट इनटू थ्री पार्ट्स। फर्स्ट फर्स्ट दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट द नागर टेम्पल आर्किटेक्चर एंड सेकेंड बेसर टेम्पल आर्किटेक्चर एंड थर्ड द्रविड़ियन टेम्पल आर्किटेक्चर। नागर टेम्पल आर्किटेक्चर में अगर हम बात करें तो नागर टेम्पल आर्किटेक्चर में कई सारी की विशेषताएं और विविधताएं दिखती हैं, लेकिन पहले मंदिर स्थापत्य को समझते हैं।
मंदिर कैसे बनते थे, मंदिरों में क्या क्या आवश्यक अंग थे। प्राचीन भारत में गुप्त काल में जो मंदिर निर्माण कला का जन्म हुआ और जिसका विकास हमें देवगढ़ के दशावतार मंदिर में दिखाई देता है, इसका पूर्णतः विकास लिटर गुप्ता पीरियड में दिखाई हुआ। मंदिर में कुल 8 अंग होते हैं। मंदिर टेम्पल आर्किटेक्चर में टोटल फीचर्स में कुल 8 टाइप्स दिखाई देते हैं और ये मंदिर कमोबेश ह्यूमन बॉडी स्ट्रक्चर के रूप में दिखाए गए बनाए गए। मंदिरों में शिखर, जगती पीठ, वेदी बंद, अंतरपत्र, जंघा, वरंडिका, शुक्रनासिका, कंठ या ग्रीवा और फिर शिखर। भारत में जितने भी मंदिर मिले, मंदिरों के स्वरूप, उनके आकार, उनकी चीज़ों को यदि हम बात करें तो कहते हैं मंदिर का शीर्ष भाग प्रारंभ में खरबूजिया प्रकार का होता था, इट मीन्स सर्किलाकार गोल दबा हुआ। मंदिर वास्तु पुरुष वास्तु देवता के रूप में था। मंदिरों के निर्माण में ध्यान से देखें हम तो नागर बेसर द्रविड़ शैली के मंदिर में बेसिक अंतर दिख जाएगा, देखने से ही आप उसको क्लियरिफाई कर सकते हैं। नागर शैली का मंदिर रेक्टेंगल है, चतुर्भुजाकार का है। बेसर शैली का मंदिर सेमी सर्किल है, अर्ध गोलाकार आकृति में बना हुआ है जिसमें प्रदक्षिणा पथ नहीं पाया जाएगा। और द्रविड़ शैली का मंदिर पिरामिडाकार है, बहुकोणीय होता है, कभी कभी तो ये अष्टकोणी या बहु या कई सारे कोणों से निर्मित बनता है। टेम्पल आर्किटेक्चर की अपनी अलग विशेषता है। नागर शैली की टेम्पल हिमालय से लेके कृष्णा नदी तक और फिर कृष्णा नदी से हिमालय का विस्तार, कृष्णा नदी के बाद साउथ में हमें द्रविड़ियन आर्किटेक्चर दिखाई देता है। फिर इन मंदिरों की कुछ विशेषताएं हमें बीच में बेसर शैली के मंदिर के रूप में दिखाई देती हैं जो कृष्णा और गोदावरी नदियों के बीच फैली हुई है। इन मंदिरों के बारे में विशेष रूप से बात हम करेंगे, इन सारे चीज़ों पर थोड़ी थोड़ी चीज़ों पर चर्चा करेंगे मंदिर आर्किटेक्चर को समझने के लिए। आपको सिर्फ टेम्पल आर्किटेक्चर समझना है, टाइप्स ऑफ टेम्पल आर्किटेक्चर किन किन चित्रों में फैले हुए हैं इनको समझना है। आज के लिए इतना ही, आज की वीडियो में इतना ही बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम मंदिर के आर्किटेक्चर के साथ साथ उन बिंदुओं को भी देखेंगे जो आपके बुक में हैं, कैलाशनाथ मंदिर, बाद में उसके विकास की बात देखेंगे और कुछ उदाहरण की बात करेंगे। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर। वी विल मीट अगेन इन योर नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।